धडक बे धडक आपल्या परिसरातील ताज्या घडामोडी घटना समस्या विविध क्षेत्रातील सर्व न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि नोटिफिकेशन मिळवण्यासाठी बेल आयकॉनला ला प्रेस करा उन्हाळा म्हटले की अनेक जण आईस्क्रीम खाण्याला पसंती देतात काही जण थेट आईस्क्रीम पार्लर मध्ये जाऊन आईस्क्रीम मागवतात तर काही जण थेट घरी ऑनलाईन ऑर्डर देऊन आईस्क्रीम वर ताव मारतात पण मुंबईत अशी घटना घडली आहे की तुम्ही ती घटना ऐकून हादरूप जाल मुंबईत मालाड येथे एका रहा व्यक्तीने आईस्क्रीम मागवले या आईस्क्रीमच्या माणसाचे इंच आढळल्याने या प्रकरणी पोलीस ठाण्यात तक्रार दिली असून पोलिसांनी यमो आईस्क्रीम कंपनी विरुद्ध गुन्हा दाखल केला आहे तसेच ही आईस्क्रीम व मानवी बोट फॉरेन्सिक विभागाकडे तपासासाठी पाठवले आहे या घटनेची हकीकत अशी की मालाड मधील मा ओरेलेम येथील रहिवासी बेंडेन सेराओ हो, वय वर्षे सत्तावीस याने ऑनलाइन डिलिव्हरी एप द्वारे यम्बो कंपनीचे आईस्क्रीमच्या कोनची ऑनलाइन ऑर्डर दिली होती हे आईस्क्रीम खाण्यास सुरुवात करताच त्यांना कोण मध्ये मा मानवी बोटाचा तुकडा आढळला ब्रेंडन सेराओ हे हो, स्वतः डॉक्टर असल्याने हा प्रकार समजल्यावर मोठा धक्का बसला यानंतर त्यांनी तातडीने मालाड पोलीस ठाणे गाठत तक्रार दिली नाम ब्रेंडन कराव आहे और मी एक एमबीबीएस डॉक्टर हो तो बेसिकली कल मैंने एक ऐप से तीन आइसक्रीम मंगवाए थे कोन आइसक्रीम और इसमें से एक बटर स्कॉच आइसक्रीम था यमो ब्रांड का तो बेसिकली मैंने खाने के बाद नॉर्मल डे था मैं एग्जाम की मेरी प्रपरेशन प्रेपर, कर रहा हूँ अभी और खाने के बाद जब मैंने खाया नॉर्मल आइसक्रीम था मेरे दिमाग में कुछ था भी नहीं कि ऐसे कुछ नहीं होने वाला है तो मैं नॉर्मली खा रहा था तो आइसक्रीम के बीच में पहुंचने के बाद मुझे तो एक बड़ा सा पीस मेरे मुंह में आ गया तो मुझे लगा कि कभी कभी आइसक्रीम में बड़ा सा कोई नट रहता है या ऐसे चॉकलेट का पीस रहता है तो मैंने लकीली मैंने उसको निकल नहीं लिया तो मैंने निकाला तो तो मुझे लगा कि पहले कुछ तो भी काटले जैसा लग रहा था तो मैंने देखा मे भी किसी ऐसे चिकन का कुछ तो काट ले इसका पीस नहीं है बट जब मैं एक्चुअली डॉक्टर हूं तो मुझे पता है कि ह्यूमन बॉडी का पीसेस कैसे दिखता है और जब मैंने अच्छे से देखा उसको मुझे एक नाखून दिखा उस पे और नीचे का ऐसे फिंगरप्रिंट के निशान भी देख रहे थे मुझे और वो ऐसे थम का एक पीस लग रहा था तो मैं ऑलमोस्ट काप, काप गया था मुझे ऐसे प्रोमोटाइज हो गया कि ऐसे कैसे हो सकता है तो मैंने जल्दी से उसको आइस में रखा है और उसको प्रिजर्व किया तो मुझे वो ऐसे पुलिस को देखा सकता हूँ कि ये कुछ और भी हो सकता है कि नेग्लिजेंस हो सकता है कि किसी का मर्डर का हो सकता है कि पता नहीं है आजकल क्या क्या होता है कल ये खाने के बाद मैंने बिल्कुल भी मेरे मुंह से एक भी निवाला नहीं जा रहा था मैं खाना के बारे में सोच भी नहीं पा रहा था कि ऐसे किसी का मेरा तंग के ऊपर ऐसे कुछ नमनस फील हो रहा था मुझे कि ऐसे एक पीस ऐसे कैसे मेरे मुंह किसी ह्यूमन बीइंग का पीस ऐसे मेरे मुंह में चला गया वो भी वो एक मैंने वो पैकेट पे देखा एक महीने पहले का था वो और वो एक महीने वो आइसक्रीम में रहा फिर मेरे मुंह में चला गया वो जो बिगर पिक्चर है कि वो जो आइसक्रीम का बैच है उसमें कितने लोगों के पास गया रहेगा वो वो ब्लड जो रहेगा उस पर्सन का वो कितने आइसक्रीम में मिक्स हो गए तो दैट इज द बिगेस्ट मेडिकल नेग्लिजेंस अभी हो सकता है कि वो अगर बिकॉज हमें पता नहीं कि वो आदमी को क्या क्या बीमारियां हो सकती है वो ऐसे स्प्रेड हो सकता है मुझे अपने आप को अभी चेक करना पड़ेगा मेरे ब्लड टेस्ट लेके कि सब कुछ ठीक है वो सब तो मुझे चेक करना पड़ेगा एंड अभी मैं आइसक्रीम के बारे में भी सोचता भी हूँ तो ऐसे बहुत ऐसे मुझे पी हो जाता है कि कैसे कैसे हो सकता है लोकशक्ति लाइव लाइव न्यूज ब्यूरो मुंबई अशात सच्चाई दर्शवना बारम्या पहा लोकशक्ति लाइव न्यूज चैनल लाइक ला करा शेयर करा और सब्स्क्राइब करा